بسم اللہ الرحمن الرحیم مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس السلام علیکم. آئیے الیسٹریشن نمبر 13 شروع کرتے ہیں آج. پیج نمبر ہے 229. پیج نمبر کیا ہے 229. تو شروع کرتے ہیں. پریپیئر آ بینک ریکنسلیشن اسٹیٹمنٹ فرام دا ڈیٹیلز گیون بلو ایز آن 31 مارچ 2005. یہ مارچ کے مہینے کی بینک ریکنسلیشن اسٹیٹمنٹ ہے. اے بینک بینک بیلنس اکاؤنٹ نمبر 1 ایز پر دی پاس بک روپیز 20,000. یہ پاس بک کا بیلنس دیا گیا ہے اور یہ پاس بک کا کریڈٹ بیلنس ہے. بی چیکس ڈپازیٹڈ اینڈ کریڈٹڈ بائی دا بینک. کہتے چیک جمع کروائے ہیں اور کریڈٹ بھی کر دیے ہیں. بٹ فار گاٹن ٹو بی ریکارڈڈ ان دی کیش بک روپیز 34,000. مگر اسے کیش بک میں ریکارڈ کرنا بھول گئے ہیں. جب جمع کروا کے کریڈٹ بھی ہو گئے ہیں تو اب انہیں کیش بک میں ڈیبٹ ہونا ہے اور یہ ڈیبٹ انٹری ہے 34,000 روپیز. لکھتے جائیں بی کے ساتھ ڈی آر لکھ لیں ڈیبٹ. اور لکھنا ہے چیک ڈپازیٹڈ بٹ ناٹ ریکارڈڈ ان دا کیش بک. یہ لکھنا ہے چیک ڈپازیٹڈ بٹ ناٹ ریکارڈڈ ان دا کیش بک. یہ لکھنا ہے آپ نے. سی انپریزنٹڈ چیکس بیفور 31 مارچ 2005 روپیز 6,000. یہ انپریزنٹڈ چیک ہیں. یہ پاس بک کی ڈیبٹ انٹری ہے اور یہ ڈیبٹ ہو جائے گی. سی کے ساتھ لکھ لیں ڈی آر انپریزنٹڈ چیک ڈیبٹ. ڈی چیکس ایشوڈ اگینسٹ اکاؤنٹ نمبر 1. کہتے ہیں چیک جاری ہوا اکاؤنٹ نمبر 1 کے جس کی ہم بات کر رہے ہیں. بٹ رانگلی ڈیبٹڈ اکاؤنٹ نمبر 2 بائی دا بینک روپیز 4,000. مگر غلطی سے بینک نے اکاؤنٹ نمبر 2 کو ڈیبٹ کر دیا تو کرنا اکاؤنٹ نمبر 1 کو ڈیبٹ تھا. لہٰذا یہ ہو گئے چیک ایشوڈ بٹ ناٹ ریکارڈڈ یا چیک ایشوڈ بٹ رانگلی ڈیبٹڈ ان اکاؤنٹ نمبر 2. یہ لکھ لیں اور یہ ڈیبٹ ہوں گے 4,000 روپے سے. ای انٹری ہے بلز پروسیڈز collected by the bank but not recorded in the cash book rupees 4,000. bills proceed کا مطلب ہے bills receivable. bills proceed جو بل ہم نے لینے تھے وہ ہم نے کیا کیا لے لیے. bills proceed ہو گئے بینک نے کلیکٹ کر لیے مگر کیش بک میں ریکارڈ نہیں کیا گیا تو یہ ڈیبٹ انٹری ہے کیش بک کی. یہ 4,000 روپے سے لکھیں گے bills receivable collected by the bank. یہ کیش بک میں آپ ڈیبٹ کرو گے. لکھ لو یہ ڈیبٹ انٹری ہے. ایف انشورنس پریمیم پیڈ بائی دا بینک. یاد رکھیے کسی بھی ٹرانزیکشن کے ساتھ اگر پیڈ بائی دا بینک لکھا ہوا ہے تو وہ کریڈٹ انٹری ہوگی. تو یہ انشورنس پریمیم پیڈ بائی دا بینک اینڈ ڈیبٹڈ ان دا پاس بک. پاس بک میں ڈیبٹ ہو چکی ہے بٹ ناٹ ریکارڈڈ ان دا کیش بک روپیز 8,000. مگر کیش بک میں ریکارڈ نہیں کیا گیا 8,000 روپے سے تو یہ کریڈٹ کریں گے آپ. انشورنس پریمیم پیڈ بائی دا بینک لکھ کے کریڈٹ کریں گے. جی انٹرسٹ آن انویسٹمنٹ کلیکٹڈ اینڈ کریڈٹڈ بائی دا بینک آن 26 مارچ. کہتا ہے انٹرسٹ آن انویسٹمنٹ کلیکٹ بھی کیا اور اسے کریڈٹ بھی کر دیا بینک نے 26 مارچ کو. بٹ ریکارڈڈ ان دا کیش بک آن 31 مارچ 2005 روپیز 3,000. مگر صرف اور صرف جا کے کریڈٹ اور کیش بک میں جو ہے وہ ریکارڈ کر لیا ہے 31 مارچ کو. تو اس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہوگا کیونکہ یہ انٹرسٹ آن انویسٹمنٹ 26 مارچ کو پہلے پاس بک میں ریکارڈ ہوئی اور پھر 31 مارچ کو ہی یہ جناب والا کیش بک میں ڈیبٹ بھی ہو گئی. تو لہٰذا اس کا کوئی انٹری کوئی ریکارڈ ہم نہیں کریں گے تو جی انٹری کو ہم چھوڑ دیں گے. ایچ ڈیبٹ سائڈ آف دا کیش بک بینک کالم واز انڈر کاسٹ بائی روپیز 2,000. کہ ہم نے کیش بک کی جو ڈیبٹ سائڈ ہے وہ کم لکھی ہے تو کم لکھنے سے ہم کیا کریں گے اب اسے ڈیبٹ کریں گے. ڈیبٹ سائڈ انڈر کاسٹ لکھ کے 2,000 روپے کو ڈیبٹ کر دیں گے. آئی انٹری ہے چیکس ایشوڈ اینڈ پیڈ بائی دا بینک بٹ رانگلی انٹرڈ ان دا کیش کالم آف دا کیش بک روپیز 16,000. کہ چیک جاری کیے گئے ہیں اور بینک نے ادا بھی کر دیے ہیں مگر ہم نے کیش بک میں کیش کالم میں لکھ دیا. کس میں لکھ دیا ہے؟ کیش کالم میں لکھ دیا ہے. ٹھیک ہے جی. تو جب ہم نے کیش کالم میں لکھا ہے تو اب ہم اسے کیش بک میں کریڈٹ کر دیں گے. کیا کر دیں گے؟ کریڈٹ کریں گے کیونکہ ہم نے کیش کالم میں لکھ دیا ہے. لکھنا تھا بینک کالم میں. ٹھیک ہے جی. تو اب ہم اسے کیش بک میں کریڈٹ کریں گے. لکھیں گے آپ چیک ایشوڈ بٹ ریکارڈڈ ان کیش کالم. یہ لکھ کے کیوں دیکھو نا جب چیک جو دیا ہے تو ہم نے تو بینک کو کریڈٹ کرنا ہے مگر ہم نے کیش کو کریڈٹ کر دیا. یہ تو غلط ہے. جب ہم بینک ریکنسیلیشن اسٹیٹمنٹ بنا رہے ہیں تو بینک کے اکاؤنٹ کو ہم نے مد نظر رکھنا ہے کہ بینک کو کریڈٹ نہیں کیا گیا. اب آپ بینک کو کریڈٹ کرو گے یعنی اس انٹری کو آپ بینک ریکنسیلیشن اسٹیٹمنٹ کے اندر کریڈٹ کرو گے. یہ یاد رکھیے گا. کلیئر جی. تو لہٰذا یہ 16,000 روپے جو ہے یہ کریڈٹ ہے. چیکس ایشوڈ بٹ ریکارڈڈ ان کیش کالم یہ آپ لکھو گے. چیکس ایشوڈ بٹ ریکارڈڈ ان کیش کالم اور اسے بینک ریکنسیلیشن اسٹیٹمنٹ میں کریڈٹ کر دو گے. یہ تھی الیسٹریشن نمبر 13. آئیے پرابلم نمبر 17 میں خود کروں گا. اور اس میں چیز کیا میں خود کروں گا یہ بھی میں بتا دوں. میں صرف آپ کو ریوائزڈ کیش بک بنا کے دے دوں گا. بینک ریکنسیلیشن اسٹیٹمنٹ میں 2 یا 3 انٹری آتی ہیں انکلیکٹڈ چیک اور انپریزنٹڈ چیک. یہاں سے آپ نے بیلنس اٹھانا ہے ادھر لکھنا ہے اور نیچے 2-3 انٹریاں کرنی ہیں تو آپ کا جواب آ جائے گا. آئیے شروع کرتے ہیں کوسچن نمبر 17 پیج نمبر 247 پہ.
From the following particulars of Mr. Nasir Ali, prepare a bank reconciliation statement with the help of a revised cash book as on 31st December 2005. ठीक है जी, revised cash book की मदद से इसे solve करना है. Number one, a cheque of rupees 800 which was received from a customer was entered in the bank column of the cash book in December. कहता हम इसे December में लिख चुके हैं. But was paid into the bank in January next. मगर हमने January में इसे जो है ना paid किया है, तो ये credit entry है. ये bank reconciliation statement में ये credit होगी, जिस तरह ऊपर वाले 16वें question में 5वीं entry हुई थी, इधर ये पहली entry credit की जाएगी. Number two, the trader has issued cheques in December for rupees 64,000, for which he finds that a cheque of rupees 28,000 was cashed in December. 64,000 के cheques जो हैं, उसने December में जारी किए. मैं इधर आपको ये समझाने लगा हूँ. ये देखें, ये मैं मिटा दूंगा अभी. ये चेक्स उसने जारी किए, मैं ट्रेडर हूं, आप ट्रेडर हैं, हमने ये चेक्स लोगों को दिए 64,000 रुपए के, राइट. आगे देखते हैं, ऑफ विच ही पॉइंट्स दैट अ चेक फॉर रुपीज 28,000 वाज कैश्ड इन दिसंबर, और पता चला कि 28,000 रुपए के चेक जो हैं वो दिसंबर में ही कैश हो गए. ये भी दिसंबर में जारी किए थे और ये वाले दिसंबर में ही क्या हो गए, कैश्ड. जब हो गए तो बाकी कितने रह गए होने वाले, 32,000. ठीक है ना, देखो ना, 64,000 के चेक जारी किए हैं जिसमें से 28,000 के कैश हो गए हैं दिसंबर में, तो लिहाजा ये गलती नहीं है. 64,000 में से 28,000 को लेस कर दें, बाकी जो अनप्रेजेंटेड है वो हमारे कितने बनते हैं, अनप्रेजेंटेड, ये देखें वो बनते हैं 32,000 के. कितने के, 32,000 रुपए के. आगे बढ़ते हैं, कामा के बाद देखें, अ चेक फॉर रुपीज 14,000 वाज कैश्ड ऑन 2nd जनवरी एंड अदर वाज नॉट प्रेजेंटेड एट ऑल. देखो हमें वो धोखा दे रहे हैं ताकि हम 14,000 से एंट्री कर लें. ठीक है, 14,000 से एंट्री नहीं होनी, वो हमें चीट कर रहे हैं. एग्जामिनर जो है ना, हमें थोड़ा सा हिला रहा है. ट्रिकी ट्रिकी ट्रांजेक्शन है, इट्स अ ट्रिकी ट्रांजेक्शन ओनली. हम 32,000 से एंट्री करेंगे कैसे भला, क्योंकि दिसंबर में सिर्फ 28,000 हुए हैं. वो जो हमें वो थोड़ा सा चीट कर रहे हैं, डॉज कर रहे हैं हमें 14,000 रुपए की हड्डी सुंगा के. वो कह रहे हैं कि ये जनवरी में हुए, ये कब हुए, जनवरी में, ये तो दिसंबर में ये भी नहीं हुए, ये तो अनप्रेजेंटेड है. कहता अगर हुए ही नहीं है, यानी 64,000 में से 28,000 के दिसंबर में हो गए, 28,000 में से 14,000 और निकाल दो, तो कहता वो जनवरी में हुए एक बात है, 32,000 के बाकी रह गए, 32,000 में से 14,000 के जनवरी में हुए और बाकी नहीं हुए. तो यार ये जनवरी से तो हमारा ताल्लुक ही कोई नहीं ना, तो लिहाजा हमारे लिए जो अनप्रेजेंटेड है वो 32,000 है. भाई क्लियर है या नहीं क्लियर, हमारे लिए अनप्रेजेंटेड 32,000 है. मैं फिर दोबारा रिपीट करता हूं, 64,000 के चेक जो थे वो हमने ओवरऑल जारी किए दिसंबर में, 28,000 के दिसंबर में प्रेजेंट हो गए अल्हम्दुलिल्लाह, वो ले गए पैसे निकाल के. तो हमारे पास बाकी अनप्रेजेंटेड जो चेक है हमारे, जो प्रेजेंट नहीं हुए बैंकों में, वो 32,000 के हैं. अब इनमें से ना 14,000 का हमें चीट कर रहा है, वो 14,000 का कह रहा है जनवरी में हुए ताकि हम 14,000 से एंट्री कर लें, क्योंकि आपको बताया गया हुआ है कि जनवरी वाले से आपने एंट्री करनी है अगर 2 महीने दिए होंगे. लेकिन यहां इस क्वेश्चन के अंदर ऐसा नहीं होना, इस क्वेश्चन के अंदर आपने जनवरी वाले भी वाकई नहीं हुए, लेकिन वो टोटल 32,000 में ही शामिल है. यानी वो जनवरी वाले 14,000 नहीं हुए प्रेजेंट, जाहिर है, लेकिन वो किन में शामिल है, वो इन सब में शामिल है जो प्रेजेंट नहीं हुए, तो वो कौन से थे, 32,000. तो लिहाजा जब इसकी बारी आएगी, चेक इशूड बट नॉट प्रेजेंटेड, 32,000 से हम इधर डेबिट करेंगे, ये याद रखिएगा. और ये है ट्रांजेक्शन नंबर आपकी सेकेंड. थर्ड ट्रांजेक्शन है, द बैंकर हैव अ रॉन्ग क्रेडिट इन अकाउंट नंबर 1 इन रिस्पेक्ट ऑफ अ चेक फॉर रुपीज 18,000 विच वॉज डिपॉजिटेड इन अकाउंट नंबर 2. क्लियर जी, तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो डेटा है हमारा, ये क्वेश्चन नंबर 17 का सबसे लास्ट एंट्री आप देखें, सबसे लास्ट पहले देख लें ताकि मैं आपको सही ट्रैक पर लेकर आ सकूं. सबसे लास्ट एंट्री लिखा हुआ है, ओवरड्राफ्ट बैलेंस एज पर द कैश बुक बैंक अकाउंट नंबर 2 वाज रुपीज 39,200. यानी कि ये अकाउंट नंबर 2 का ही डाटा है. अब पहले हम इसे ओवरड्राफ्ट बैलेंस एज पर द कैश बुक को लिख लें, बैलेंस बीडी. ये रिवाइज कैश बुक में आएगा जी, याद रखिएगा. एक और बात, जब भी हमें जो क्वेश्चन में कहा जाए कि रिवाइज्ड कैश बुक की मदद से हल करें, तो फिर हम पता क्या किया करेंगे, ये कैश बुक का ही बैलेंस दिया होगा सवाल में, पासबुक का फिर नहीं दिया हो गया होगा, क्योंकि हमने रिवाइज्ड कैश बुक पहले बनानी है, तो वो कैश बुक के बैलेंस से ही बनेगी. तो लिहाजा ये बैलेंस बीडी ओवरड्राफ्ट आएगा और ये आएगा 39,200. और ये अकाउंट नंबर हमारा जो है ये 2 है. अकाउंट नंबर क्या है, 2. अब आते हैं वहीं से जहां से मैंने सिलसिला तोड़ा था, थर्ड एंट्री से. द बैंकर गेव अ रॉन्ग क्रेडिट इन अकाउंट नंबर 1.
कहते हैं बैंकर ने गलत क्रेडिट किया अकाउंट नंबर वन को, जिसके साथ हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि हमारा ताल्लुक अकाउंट नंबर टू से है। बैंकर ने अकाउंट नंबर वन को क्रेडिट किया, जबकि इन रिस्पेक्ट ऑफ अ चेक फॉर रुपीज 18,000 व्हिच वाज डिपॉजिटेड इन अकाउंट नंबर टू, जबकि 18,000 रुपया अकाउंट नंबर टू में जमा करवाया गया था, बैंकर को चाहिए था कि वो बैंकर जो है वो अकाउंट नंबर टू को क्रेडिट करता जो हमारा अकाउंट है, तो बैंकर ने क्रेडिट नहीं किया अकाउंट नंबर टू को। तो लिहाजा जब बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट भरेगी तो इधर क्रेडिट होगा, ये क्या होगा, क्रेडिट होगा, ये अकाउंट नंबर टू बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट में आएगा। ये कैशबुक की गलती नहीं है, ये पासबुक की गलती है, बैंक की गलती है, तो बैंक की जो गलती है वो बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट में आएगी रिवाइज कैशबुक के केस में, ये इधर नहीं आएगी 18,000 रुपए से। चौथी एंट्री है एज पर द स्टैंडिंग ऑर्डर्स। अब मैं स्टैंडिंग ऑर्डर्स आपको बताऊं, स्टैंडिंग ऑर्डर्स वो होते हैं जब जब एक बिजनेसमैन बैंक को ना कुछ ऑर्डर्स इंस्ट्रक्शंस दे देता है कि भाई मेरे बिहाफ पर तुम ये रकमें मेरी अदा कर देना, इंश्योरेंस वालों को अदा कर देना, फिर उसके बाद ट्रेड जो खर्चे हैं वो अदा कर देना कार्गो वालों के वगैरह वगैरह, यानी बगजाते खुद जो बैंक है वो उसे कह दिया गया है कि तुम अदा कर देना हमारे बिहाफ पर। क्या अदा कर दे रहा, इंश्योरेंस प्रीमियम 520 रुपए और ट्रेड सब्सक्रिप्शन 2160 रुपए। तो जनाबे वाला क्या होगा, ये कैशबुक की क्रेडिट एंट्री होगी क्योंकि बैंक अदा कर देगा। कहता है फॉलोइंग पेमेंट्स वर मेड बाय द बैंक आउट ऑफ अकाउंट नंबर टू, कहता है अकाउंट नंबर टू से ये अदायगियां की गई हैं तो क्रेडिट होंगी। ठीक है जी, इनके नाम लिख लेते हैं, इंश्योरेंस प्रीमियम ये देखें क्रेडिट साइड पर क्योंकि अदा किए गए हैं ना, इंश्योरेंस प्रीमियम 520 रुपए, फिर उसके बाद है जनाब वाला ट्रेड सब्सक्रिप्शन, और ये ट्रेड सब्सक्रिप्शन कितना है 2160 रुपए, बिल्कुल ठीक, ये अदायगियां की गई है तो क्रेडिट साइड पर आ गई हैं। फिर पांचवी एंट्री देखें, द बैंक रिसीव्ड द फॉलोइंग अमाउंट फॉर अकाउंट नंबर टू, कहते हैं बैंक ने जहां हमारी अदायगियां करनी होती हैं हमारे कहने के मुताबिक, बैंक वहां हमारे कहने के मुताबिक हमारे कलेक्शन भी करता है, तो ये बैंक ने वसूलियां की हैं और जो वसूलियां होती हैं वो डेबिट होती हैं कैशबुक में। अब देखें ये है डिविडेंड ऑन शेयर्स रुपीज 1280, ये भी डेबिट होगा, और इंश्योरेंस क्लेम, इंश्योरेंस क्लेम का मतलब है तो हमारा कोई हादसा हुआ है, हमने उस चीज की इंश्योरेंस कराई हुई थी और इंश्योरेंस वालों को क्लेम किया है, उन्होंने हमें इतने पैसे देने का वादा कर लिए या दे दिए, 3400 रुपया दे दिए जी, बिल्कुल डिविडेंड ऑन शेयर्स, इधर सिर्फ डिविडेंड लिख लें डेबिट साइड पर, और वो है जी 1280 क्योंकि ये वसूली हुई है बैंक को, और इसके बाद है जी इंश्योरेंस क्लेम, इंश्योरेंस क्लेम है जी 3400 रुपया, ये भी डेबिट हो गया है, क्लियर हो गई बात। फिर उसके बाद है जी छठी एंट्री, वो है बैंक चार्जेस रुपीज 100 वर नॉट रिकॉर्डेड इन द कैशबुक, बैंक चार्जेस है तो बैंक चार्जेस कैशबुक की क्रेडिट एंट्री है, वो इधर आ जाएगा बैंक चार्जेस, बैंक चार्जेस कैशबुक की कौन सी एंट्री है, क्रेडिट एंट्री है, 100 रुपए से क्रेडिट एंट्री है बैंक चार्जेस, फिर उसके बाद खत्म हो गया जी। तो इस तरह से आपकी रिवाइज कैशबुक बन गई कि जिन्होंने इधर आना था वो इधर आ गए। आइए आप बैलेंस फाइंड आउट करते हैं, चूंकि इसकी क्रेडिट साइड बढ़ी है लिहाजा इसका टोटल कर दीजिए 39,200 जमा 520 जमा 2160 और जमा 100 रुपया, तो 41,980 रुपए, 41,980 रुपए टोटल बना। इसमें से लेस करते हैं आप डेबिट साइड को, 1280 माइनस इसमें से आ गया 3400, तो 37,300 जो रिवाइज कैशबुक का बैलेंस आया, बैलेंस सीधी लिखते हैं 37,300 हमारा बैलेंस आ गया, इसे इधर लिख लें। तो इस तरह दोनों साइडें क्या हो गई, बराबर, क्लियर जी। ये बैलेंस बीडी आ गया, ये इंश्योरेंस प्रीमियम अदा कर दिया गया, ये ट्रेड सब्सक्रिप्शन अदा किया गया, ये बैंक चार्जेस अदा किए गए, ये डिविडेंड है ये वसूल हुआ, ये इंश्योरेंस क्लेम भी वसूल हुआ, और एंड पर हमने इस साइड का टोटल कर रुपए इसमें से डेबिट साइड को निकाला तो बैलेंस सीधी 37,300 आया। इस 37,300 को हम इधर लिखेंगे क्रेडिट बैलेंस के तौर पर, बैलेंस एज पर रिवाइज्ड कैशबुक। अब जो एंट्रियां इसमें नहीं हुई वो हम करेंगे, सबसे पहली एंट्री है 800 रुपए की ओमिटेड चेक है, पहली एंट्री ओमिटेड चेक, कितनी रकम है 800, ये क्रेडिट होनी है। ठीक है जी, जब क्रेडिट होगी इसमें तो 800 रुपया इसमें जमा हो जाएगा, क्रेडिट क्रेडिट ऐड होता है, 38,100 रुपया आ जाएगा, 38,100 रुपया। फिर उसके बाद अगली एंट्री है जी हमारी सेकंड वाली, जो हमने इधर किया है कि जो 32,000 से अनप्रेजेंटेड चेक्स हैं जी, बिल्कुल सेकंड एंट्री अनप्रेजेंटेड चेक्स,
कि हमने चेक जारी किए थे 64,000 के, उनमें से 28,000 के प्रेजेंट हो गए और बाकी प्रेजेंट नहीं हुए, और जो बाकी प्रेजेंट नहीं हुए वो 32,000 के आ गए। 14,000 का उसने हमें टीका लगाने की कोशिश की है, मगर हमें कोई टीका नहीं लगा सकता, हम लोगों को खुद टीके लगाते हैं, हम खुद MBBS हैं, तो लिहाजा टीका नहीं लगवाने का। आपने अच्छे तरीके से इनको समझ रहे हैं, अनप्रेजेंटेड चेक जो है ये 32,000 रुपए बनते हैं। समझ भी आपको आ गई होगी कि 64,000 में से 28,000 के प्रेजेंट हुए हैं, बाकी प्रेजेंट ही नहीं हुए, मगर उस रेट में से भी 14,000 निकाला, जरा के बच्चे 14,000 से एंट्री करें तो ऐसा मैं होने थोड़ी देता हूँ फजूली। तो लिहाजा ये जो है अब मैं ये मिटाने लगा हूं ताकि इधर मैं मजीद एक एंट्री कर सकूं, ठीक है जी। तो अब आप देखिए कि अगली एंट्री जो है वो ये जो है 38,100 में से 32,000 को हम क्या करेंगे, अनप्रेजेंटेड चेक को लेस करेंगे, तो 6,100 रुपया बाकी बचता है जी, बिल्कुल 6,100 रुपया, और ये क्रेडिट बैलेंस है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखते हैं, द बैंकर गेव अ रॉन्ग क्रेडिट इन अकाउंट नंबर 1, जबकि पैसा जो था 18,000 रुपया वो अकाउंट नंबर 2 में जमा हुआ है। कितना यस गलती हो गई है, गलती हो गई है, लगता है कोई गलती हो गई है। 37,300 ठीक है, 37,300 में हमने मजीद ऐड किया है 800 रुपया, क्योंकि ये क्रेडिट होना था। फिर उसके बाद आ गया जी हमारा ये 32,000 रुपया जो है, ये इशूड अनप्रेजेंटेड चेक 32,000 है, बिल्कुल ठीक, ये 32,000 रुपया 6,100 रुपया आ गया, द बैंकर गेव अ रॉन्ग क्रेडिट अकाउंट नंबर दिस एंड दैट, ठीक है ये क्रेडिट आ गया और ये बैंकर ने गलत क्रेडिट किया है, अकाउंट नंबर 2 को क्रेडिट कर दिया, करना था अकाउंट नंबर 1 को क्रेडिट। तो लिहाजा इधर हम करेंगे रॉन्गली क्रेडिटेड अकाउंट नंबर वन। तो ये 18,000 रुपया बनता है, बस ये रकम देखनी है। ओके तो ये बनता है हमारा 37,300, मुझे लग रहा है कुछ गलत गड़बड़ हुआ है कोई, जमा 800, 38,100 मनफी 32,000, 6,100 और प्लस इसमें हो जाएगा 18,000, तो पता नहीं जवाब गलत ना हो, 24,100 रुपया जवाब आता है। इधर है 20,100 रुपया, 24,000 इधर, ये 18,000 रुपये से एंट्री करेंगे, 18,000 से क्रेडिट, तो ये बनता है 24,100 रुपया, ठीक है जी। आई थिंक सो नीचे जो जवाब है वो गलत लिखा गया है, क्योंकि यहां पर 20,000 आ रहा है, 20,100 आ रहा है, तो ये 4,000 रुपए का डिफरेंस है। द डिफरेंस हियर इज 4,000 रुपीज, जो कि 4,000 रुपए का डिफरेंस यहां किसी सूरत भी मेरे ख्याल से, मेरे नुकता नजर से नहीं बनता। मैं एक दफा फिर देख लूं, जरा एंट्रियां कुछ मुझसे गलत ना हो गई हो, ताकि मैं कंफर्मेशन देना चाहता हूं। ये 32,000 वाला बिल्कुल ठीक है, इसके आप घबराइए मत। फिर उसके बाद आ गया 18,000 एज पर द स्टैंडिंग ऑर्डर्स आ गए, ये तो बिल्कुल कैश बुक में किए गए हैं, ये तो है ही ठीक थे, बैंक चार्जेस भी हो गए। फिर हाँ, हमारा जवाब बिल्कुल करेक्ट है जी, बिल्कुल करेक्ट, ऑथेंटिक आंसर है। यहाँ पर आके जो थोड़ा बहुत मैं सोच में पड़ गया था ना, मकसद यही है कि वीडियो बन रही है, कहीं कोई गलती ना हो, आप इधर जो आपको दुरुस्त फरमा लीजिए, यहाँ 24,100 आप लोग लिख लीजिएगा। तो इस तरह इलस्ट्रेशन नंबर 13 और प्रॉब्लम नंबर 17 आपने इख्तिताम को जा पहुंचा। थैंक यू।